यमी पिज्जा है। नम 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 नम। चीज तो मुंह में जाके घुल गई। खाओ ना। मस्त रोटी है। इस रोटी में तो घी है, काफी चिपचिपा है लेकिन काफी स्वादिष्ट है। नहीं, इसके ऊपर तो सब्जियां भी हैं। ये कैसे खा रहा है? बहुत बढ़िया रोटी है, मजा आ गया दुल्हन। रोटी पिज्जा की बेइज्जती होते हुए मैं नहीं देख सकती। इसकी एक स्लाइस उठाते हैं, इसे ऐसे पकड़ते हैं और इसे ऐसे डीप करके इसमें अंदर भर भर के चीज होती है और ऊपर से वेजिटेबल्स की टॉपिंग होती है। और मेरी सहरी बहू दोस्तों के साथ है कि ऐसा ही हो गया था, मुझे क्या पता इसे पिज्जा कहे। आगे से ना ऐसे पिज्जा की बेइज्जती नहीं करोगे, प्रॉमिस? खाओ।